तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो आज आपको मैं बताता हूँ नॉर्थ डायरेक्शन, साउथ, ईस्ट, वेस्ट। तो आइए देखते हैं। इधर करते तो हो जाता है ईस्ट, इधर कर देते तो हो जाता है साउथ, और इधर कर देते तो हो जाता है नॉर्थ। तो हेलो एवरीवन, आपने ये सब देख लिया होगा आई होप। तो अब मैं आपको ले चलता हूँ गूगल बाबा के पास।